Our today's topic is biological rhythms or biorhythm. Biological rhythm or biorhythm, it is actually a combination of two Greek words. Bios mean life and rhythm mean any regular recurring motion, moments or activities. So how can we define biological rhythm? We can define it in different ways, but I have adopted two simple ways of definition. One is the occurrence of behavioral activities in organisms at regular and cyclical intervals. Or the second definition is the repetition of behaviors in organism after certain period of time. Explanation, what is the explanation of the biorhythm? As you know, environmental changes occur in the environments are cyclical. That is, they are in the form of days, day and night occur at regular interval of 24 hours. In lunar month, the lunar months, this is repeated after 29 days about. In years, this is repeated after every 365 days. So these environmental changes are cyclical. So the response of animals or the behavioral changes in organism is also cyclical, because the responses or behavioral changes of the organism are in response to those environmental changes. As the environmental changes are cyclical, so the behavioral changes in organism is also cyclical. Now, what are the different controls of biorhythms? There are three ways. One is known as endogenous stimuli. Endogenous stimuli are those changes or those stimuli which occur or which initiated from the inside of the organisms. And the second one is the exogenous. Exo mean outside and genus mean generating. Those stimuli, those changes which occur from the outside or which occur in the external environment, and they change or the organism modify their behavior according to those changes. And the third one is very important. This is synchronization. Synchronization means is the coordination of the internal rhythms, the internal behavioral activities of organism with the external changes. Now, I will summarize these points in Urdu in order to make it easily understandable. Biological rhythm या biorhythm क्या है? ये actually असल में दो Greek word की combination है. Bios जिसका मतलब है life और जिंदगी, और rhythm का मतलब any हर वो activity जो एक खास interval के बाद regularly repeat होती है. हम दो तरीकों से इसको define कर सकते हैं कि biological rhythm या biorhythm क्या होता है. वो activities या organism के वो behavior या वो responses जो रेगुलर और खास इंटरवल के बाद एक साइकिल के बाद रिपीट होते हैं, उन एक्टिविटीज को हम कहते हैं बायोलॉजिकल रिदम्स. या रिपीटिशन बिहेवियर में जो रिपीटिशन आती है खास इंटरवल के बाद ऑर्गेनिज्म में, उनको हम कहते हैं बायोलॉजिकल रिदम. फॉर एग्जांपल, ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर में अगर हम देख लें, 24 घंटों में स्लीप और वेक साइकिल चलता है, और इस स्लीप वेक साइकिल का ताल्लुक एनवायरमेंटल एनवायरमेंट में 24 आवर इंटरवल के बाद चेंजेस के साथ होता है. एक्सप्लेनेशन में हम इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म में ये साइक्लिकल चेंजेस क्यों आते हैं? क्योंकि ऑर्गेनिज्म वो एक्सपोज होता है टू द एनवायरमेंट, और एनवायरमेंटल चेंजेस जो है वो हमेशा साइक्लिकल होते हैं. जैसा कि दिन और रात का आना होता है, हर 24 घंटों में दिन और रात रिपीट होती है. या इस तरह जो शमसी, जिसको हम कह सकते हैं कमरी महीना है, लूनर मंथ, यानी जो चांद है ये घटता है और बढ़ता है, और इसका जो साइकिल है वो तकरीबन नॉर्मली अगर हम कह दें तो 29 डेज में कंप्लीट होता है. या इस तरह साल है तो साल का आना वो 365 डेज में वो रिपीटेड होता है, वो साइक्लिकल होता है. जैसा कि
बारह महीने होते हैं, सर्दी आती है, गर्मी होती है, ऑटम होता है, स्प्रिंग मौजूद होता है। सो चूंकि ऑर्गेनिज्म इन साइक्लिकल चेंजेस ऑफ द एनवायरनमेंट के लिए एक्सपोज होता है, तो इसलिए जिस तरह एनवायरनमेंट में चेंजेस आते हैं उस तरह ऑर्गेनिज्म अपने बिहेवियर में उसी एनवायरमेंटल चेंजेस के हिसाब से चेंजेस लाता है। तो अगर एनवायरमेंटल चेंजेस साइक्लिकल है तो ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर में भी चेंजेस उसी हिसाब से क्या होंगे, साइक्लिकल होने चाहिए। अब और इन साइक्लिकल चेंजेस का इन बिहेवियर में जो रेगुलर इंटरवल के बाद आते हैं, इन चेंजेस को, इन बिहेवियरल चेंजेस को हम कहते हैं बायोरिदम। अब ये जो बायोरिदम है कंट्रोल कैसे होता है, नॉर्मली इसके लिए मुख्तलिफ फैक्टर्स है, लाइक एंडोजीन स्टिमुलाई है। एंडोजीन स्टिमुलाई से मुराद एंडो मीन इनसाइड और जीन मीन जनरेटिंग प्रोडक्शन और स्टिमुलस, यू नो दैट ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि स्टिमुलस का मतलब है कि चेंज। अब ये वो चेंजेस है जो ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर से जनरेट होते हैं और उन चेंजेस की वजह से ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर में चेंजेस आ सकते हैं, क्योंकि ऑर्गेनिज्म के अंदर जो चेंजेस आते हैं अंदर स्टिमुलाई में वो साइक्लिकल होते हैं, तो उसके रिस्पांस में ऑर्गेनिज्म साइक्लिकल बिहेवियरल चेंजेस लाता है। दूसरा एक्सोजीन स्टिमुलाई है। एक्सोजीन स्टिमुलाई से मुराद एक्सो मीन आउटसाइड एंड जीन मीन जनरेटिंग आर प्रोडक्शन। तो ये वो चेंजेस है जो एक्सटर्नल एनवायरमेंट में चेंजेस की वजह से आते हैं और ऑर्गेनिज्म उन एनवायरमेंटल चेंजेस को रिस्पांस देता है और वो रिस्पांस भी साइक्लिकल होगा। और तीसरी बात सिंक्रोनाइजेशन है। सिंक्रोनाइजेशन का मतलब है कि जब ऑर्गेनिज्म अपने इंटरनल बिहेवियर को, अपने इंटरनल चेंजेस को, अपने इंटरनल रिदम को, अपने बॉडी के अंदर रिदम को बाहर एनवायरमेंटल चेंजेस के साथ वो कोऑर्डिनेट करता है, वो सिंक्रोनाइज करता है, तो इसको हम सिंक्रोनाइजेशन कहते हैं। ओके, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बायोरिदम्स? देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ बायोरिदम। फॉर एग्जांपल, नंबर वन सर्कैडियन रिदम, सर्का लूनर रिदम, सर्का एनुअल रिदम, एंड देयर आर सर्टन अदर रिदम्स वी विल डिस्कस। फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज सर्का सर्कैडियन रिदम? So this is from two Latin word. Circa mean about and dies mean dead. So how can we define it? The repeated sequences of events which occur at 24 hour intervals is known as circadian rhythms. For example, this is a common observation that we have a sleep-wake cycle which is repeated in a normal individual after 24 hours interval. There is a wake and a sleep cycle. The other examples of the circadian rhythms which are repeated after 24 hours are the diurnal activities. Those animals which having greatest degree of activities during daytimes. Some animal are active at daytimes, those animal are known as diurnal animals. And there are certain activities on those animals which are greatest at the day and lowest at the night. For example, the deposition of glycogen in the liver of mouse and rabbits. The other type of circadian rhythm is nocturnal. So, some animals having their greatest degrees of activities at nights. Those animals which have their greatest degrees of activities at night are known as nocturnal animals. For example, bats, they are active at night and they are passive at the daytime. And similarly, hedgehog. The third type of the circadian rhythm is crepuscular. So some animals are having their greatest degrees of activities at twilight. They are more active at the dawn and dusks. For example, Aedes aegypti. This is a mosquito which is active at early in the morning and at late at the daytime. So now I will explain or summarize all these in Urdu. जैसा कि हम पढ़ रहे थे बायोरिदम्स, तो बायोरिदम्स के डिफरेंट टाइप्स से
उनमें से एक सर्कैडियन रिदम है, दूसरा सर का लूनर रिदम है, तीसरा सर का एनुअल रिदम है और चौथा दूसरे किस्म के रिदम्स मौजूद है। सर्कैडियन रिदम ये दो लेटिन अल्फाज के कम्बिनेशन से बना है, सर का एक और डाइस दूसरा। सर का मतलब या मीनिंग है अबाउट और डाइस का मतलब है डे। सो इसका मतलब यह है कि हम सर्कैडियन रिदम उन एक्टिविटीज को कहते हैं जो 24 घंटों में रिपीट होते हैं, यानी हर 24 घंटे में वो रिपीट होते हैं। ऐसे एक्टिविटीज को, ऐसे रिदम को हम सर्कैडियन रिदम कहते हैं। और इनके एग्जांपल से डायर्नल फॉर एग्जांपल, ऐसे कुछ एनिमल से उन जो सिर्फ रात के वक्त एक्टिव होते हैं, जो दिन के वक्त एक्टिव होते हैं, जो एनिमल दिन के वक्त एक्टिव होते हैं, उन एनिमल को हम डायर्नल एनिमल कहते हैं। और डायर्नल एनिमल में अक्सर यही होता है कि उनमें ग्लाइकोजन नॉर्मली डिपॉजिट होता है ज्यादातर उनके लेवर में किस वक्त, यानी नॉर्मली दिन के वक्त, लाइक माउस है या रैबिट है। इसी तरह दूसरे किस्म के एनिमल जिसको हम नॉक्टर्नल कहते हैं, कि कुछ एनिमल ऐसे हैं जो रात के वक्त एक्टिव होते हैं और दिन को पैसे होते हैं। ऐसे एनिमल जिनकी एक्टिविटीज रात के वक्त ज्यादा होती है, ऐसे एनिमल को हम कहते हैं नॉक्टर्नल एनिमल्स, फॉर एग्जांपल बैट्स है या हेजहॉग वगैरह है। और तीसरे किस्म के एनिमल सर्कैडियन रिदम में वो क्रेपस्कुलर है। क्रेपस्कुलर वो एनिमल है जो ट्वीलाइट में एक्टिव होते हैं, यानी ट्वीलाइट का मतलब जब सूरज तुलू हो रहा होता है उस वक्त, और या जो सूरज गुरूब हो रहा होता है उस वक्त ही एक्टिव होते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक कॉमन एग्जांपल है एडीज इजिप्टाइज, वो है मतलब कि जो सुबह सवेरे या शाम को जो सूरज गुरूब हो रहा होता है उस वक्त ये जो एनिमल्स होते हैं ये एक्टिव होते हैं। ओके, द सेकंड टाइप ऑफ सर्कैडियन बायोलॉजिकल रिदम इज सर्का लूनर रिदम। सर्का लूनर रिदम, इट इज एक्चुअली ए कॉम्बिनेशन ऑफ टू लेटिन वर्ड। सर्का मीन अबाउट एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, एंड लून दिस इज लेटिन मून। So how can we define the circa-lunar rhythms? The repetition of activities in each lunar month, and the repetition of activities of an organism after an interval of one lunar month is known as circa-lunar activities or rhythm. For example, the changes which occur in the size of the moon that varies or that is cyclical and that repeats in 29 or 1 month, 29 days or 1 month. And so the height of the tides in the sea that also varies or changes with the size of the moon. So as the size of the moon changes, so the height of the tides in the sea changes. And there are certain animals which are in the marine environment or in the marine water, which are in the sea water, which are active when the tide is on or when the tide is high, and passive when the tide is low. So there are other animals or marine animals which are active when the tide is low and which are passive when the tide is high. So as the height of the tides varies with the size of the moon, so the activities of the organism or the animals living in the marine water, their activities also changes are cyclical or with the change of the moon. The third type of the biorhythm is circadian. So as the name indicate, sarka, this is from the Latin word, it means about, and annual, it means annually or 1 year. So the repetition of activities are behavioral activities of an organism which are repeated at an interval of 365 days or 1 year. So those activities are known as sarka annual rhythm or biorhythms.
For example, there are certain insects or certain plants whose adults perished at the ends of, or diminished, or at the ends of each summer. And the larvae or the eggs, they carry, or the seeds in case of plants, they carry the over the whole winter. And in the next start of the summer, or you can say in the spring, the zygote or the pupa convert into the adult form, and the adult do throughout the summer. But this is not in all the insects, this is in some of the insect. This activities is present, or in some of the plant, this activities is present. For example, you have seen the wasp. They are only present in the summer, and at the end, there is no wasp. And in the next summer, they again appears. Where they come from, their eggs or their pupa or their larvae carry throughout the winter, and in the next start of the summer, they converted, or they become evolved into the adults. The other types of the activities, they are also related with the environmental condition in those areas of the world which we are called temperate zones. There are extreme type of summer or extreme type of winters. So in winter, the animal living in the temperate zones, particularly pycnidotherms, animal, cool-blooded animals, they hibernate. They go into a dormant life. They hide in the winter in the mud in order to pass, or in order to stay throughout the winter in that region, for example, frog. While the animal living in the tropic zone, there is a period of heavy rain, which is followed by little or no rain. So the activities of the organism also are cyclical. Some animals are very active when there is heavy rain, or passive when there is no or little rains, and the others, they are passive when there is heavy rain, and they are active when there is little. So as in those areas, in tropic zones, the environmental changes are cyclical or regular. So the behaviors of the organism living in those areas, that are so cyclical or regular. For example, some animal living in the tropic zones, they go into estivation behaviors or estivation rhythms. Estivation is some animals hide to cope, to bear hot and dry season. For example, lungfishes, when they are living in the ponds, and then the ponds become dry, they make holes in the mud, and they let the whole dry condition, dry season in that mud. Now I will discuss this in the, or summarize it in Urdu. Hum pad rahe hai types of biorhythm. So this is ye dusra qism hai biorhythm ka, sar ka, lunar rhythm. In ye do letter word ki combination se bana hai. Sar ka mean about, and lun mean lun ka matlab hai moon ka matlab spomai. So, इसको हम कैसे define करते हैं कि circadian जो rhythm है, ये repetition है. Repetition का मतलब है कि बार बार हो रहा है, लेकिन बार बार होने का मतलब कि खास interval के बाद ऐसे activities जो बार बार हो और एक खास interval के बाद, और interval क्या हो, वो एक कमरी महीना हो. कमरी महीने का मतलब जो इन शमसी महीना नहीं, जिसको हम इस्लामी महीना कहते हैं, कमरी महीना. इसमें हम एग्जांपल क्या दे सकते हैं कि जो चांद है, उसका साइज बढ़ता और घटता है हर 29 डेज में तकरीबन अबाउट. सो अगर, और चांद के साइज के बढ़ने और घटने के साथ जो समंदर के लहरें हैं, वो भी उठती है इन हाइट पे और घटती है, और उनका समंदर इन लहरों का उठना और उनका नीचे आना, ये उनकी हाइट जो है वो भी रिलेटेड है साइज, मून के साइज के साथ. चूंकि मून का साइज या चांद का साइज वो हर
हर महीने में घटता और बढ़ता है, तो इसी हिसाब से समंदर में जो लहरें हैं वो भी उसी हिसाब से बढ़ती और घटती है। और जैसा कि चांद के साइज का बढ़ना और घटना रेगुलर है, इसी साइक्लिकल है, इसी तरह समंदर के लहरों का बढ़ना और घटना रेगुलर है। इसी तरह उस समंदर में जो एनिमल रहते हैं उन एनिमल्स की एक्टिविटीज में भी जो चेंजेस आएंगे वो साइक्लिक होंगे। फॉर एग्जांपल कुछ एनिमल समंदर में ऐसे होंगे जो उस वक्त ज्यादा एक्टिव होते हैं जो लहरें बहुत ज्यादा ऊंची हो, और उस वक्त वो पैसे होंगे नॉन एक्टिव होंगे जब लहरें नीचे हो। लेकिन कुछ एनिमल ऐसे भी होंगे कि उस वक्त पैसे होंगे जो लहरें ऊंची हो और उस वक्त एक्टिव होंगे जो जब लहरें नीचे हो या कम हाइट के हो। तो इस तरह ऐसी एक्टिविटीज जो चांद के घटने और बढ़ने के साथ या लूनर मंथ के साथ उनका ताल्लुक होता है, ऐसे एक्टिविटीज को हम सरका लूनर कहते हैं। इसी तरह तीसरे कसर का सरका एनुअल है, तो अगेन लैटिन वर्ड है सरका मीन अबाउट, और जो एनुअल है एनुअल का मतलब एनुअली यानी साल, एक साल में। तो ये वो एक्टिविटीज है जो रिपीट होते हैं हर ऑर्गेनिज्म के, वो एक्टिविटीज या ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर में वो चेंजेस जो हर साल में रिपीट होते हैं, या वो 365 दिनों में रिपीट होते हैं या 365 दिनों के इंटरवल के बाद रिपीट होते हैं, ऐसे एक्टिविटीज को हम सरका एनुअल कहते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास कुछ ऐसे एडल्ट इंसेक्ट है या कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं कि जिनके एडल्ट मर जाते हैं, खत्म हो जाते हैं समर के एंड पे, और पूरे विंटर में उसका कोई एडल्ट नहीं होगा, लेकिन पूरे विंटर में उसके जो एग होंगे या उसके जो लार्वी होंगे या उसके जो प्यूपा होंगे, अगर वो एनिमल है या इंसेक्ट है या अगर वो प्लांट है, तो उसके सीड्स पूरे विंटर में रहेंगे और नेक्स्ट समर के स्टार्ट में या स्प्रिंग के स्टार्ट में क्या हो जाएंगे, उससे एडल्ट बन जाएंगे। इसी तरह दूसरे एक्टिविटीज है बायोरिदम के, वो एनिमल जिस एनवायरमेंट में रहता है, किस किस्म के एनवायरमेंटल कंडीशन में रहता है, उसके साथ वो चेंजेस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल कुछ एनिमल ऐसे हैं जो टेम्परेट जोन में रहते हैं या जहां पर ज्यादा शदीद किस्म की सर्दी या गर्मी पड़ती है, तो वहां एनिमल जो है वो अक्सर बहुत ज्यादा सर्दियों में हाइबरनेट कर जाते हैं। जैसा कि फ्रॉग है वो बहुत ज्यादा सर्दी में हाइबरनेट हो जाते हैं और वो नॉन एक्टिव या डॉर्मेंट जिंदगी मड में गुजारते हैं, और जब सर्दियां खत्म हो जाती है तो दोबारा एक्टिव हो जाते हैं। इसी तरह कुछ एनिमल ऐसे है जो ट्रॉपिक जोन में रहते हैं, जहां ट्रॉपिक जोन वहां जहां एक पीरियड में बहुत ज्यादा बारिश है, तो ये दूसरा वक्त उसमें ऐसा आता है कि वहां बारिश बिल्कुल नहीं होती या बहुत कम बारिश होती। तो ट्रॉपिक रीजन में बारिश के बहुत ज्यादा होना और बहुत कम होना ये साइक्लिकल होता है। तो उसी हिसाब से वहां जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं उन ऑर्गेनिज्म के बिहेवियर में भी चेंजेस उसी हिसाब से होंगे, और वहां कुछ ऐसे होंगे जो एस्टिवेशन करेंगे, यानी वहां हाइबरनेट कर रहे थे जिसको हम विंटर स्लीप कहते हैं, सर्दी में सो जाते थे, और यहां एस्टिवेट करेंगे जिसको हम समर स्लीप कहते हैं कि गर्मियों में उस वक्त सो जाते हैं या ये एक्टिविटीज खत्म कर देते हैं जब कंडीशन बहुत ज्यादा ड्राई हो जाए या बहुत ज्यादा हॉट हो जाए, मिसाल के तौर पर लंग फिशेज या डिप्नाई है।